नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो वन ऑल टोटल टैबलेट का रिव्यू। वन ऑल टोटल टैबलेट बहुत मशहूर है। ये मशहूर है अपने गुणों के कारण। यो एफडीसी का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। सर्दी, खांसी, छींक आना, फ्लू, बंद नाक, सांस लेने की तकलीफ़ें के इलाज की बेहतरीन टैबलेट है। सर्दी खांसी की वजह से होने वाले सिर दर्द, बुखार, डिस्कम्फर्ट से तुरंत राहत देती है। वन ऑल टोटल टैबलेट 10 टैबलेट की स्ट्रिप में आती है। टैबलेट वाइट है, स्मॉल साइज की है, नॉसियन नहीं, बिटर नहीं, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। ये लोगो देखिए एफडीसी का, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल वन ऑल टोटल टैबलेट खरीदी है। ये बहुत सस्ती, इसकी कीमत सिर्फ 51 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। ये नॉन ड्राउजी फार्मूला है, नॉन ड्राउजी टैबलेट है। जानते हैं इसका कंपोजिशन। वन ऑल टोटल टैबलेट में है लिवोसिट्रिजिन, फिनलेफ्रिन और एम्ब्रोक्सोल। इसके साथ पैरास्टामोल भी है। लिवोसिट्रिजिन बेस्ट एंटी हिस्टामिन है, एंटी एलर्जिक है। फिनलेफ्रिन नसर डिकंजेस्टेंट है, सांस लेने की तकलीफों को दूर करता है। एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है, एक्सेस म्यूकोस सिक्रेशन कम करता है। पैरास्टामोल एंटीपायरेटिक है, बुखार, सिर दर्द कम करता है, बॉडी पेन कम करता है। इसे उचित एंटीबायोटिक के साथ लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन और अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। सभी एक्सपर्ट डॉक्टर की ये पसंद है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये बेस्ट एंटी एलर्जिक और एंटी कोल्ड टैबलेट है। मात्रा है 1 टैबलेट BID या TID। ये सेफ है, इफेक्टिव है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप एलर्जिक हो इसके कोई भी कंटेंट से तो इसका इस्तेमाल ना करें। इसके साथ अन्य कोई पैरास्टामोल की टैबलेट ना लें जिससे पैरास्टामोल का ओवरडोज हो सके। ये आपको 100% फ़ायदे देगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।